जादू के जंगल में एक आरामदेह छुपे हुए कॉटेज में नौजवान हेजल, एक छोटी डाइन, अपनी कदीम स्पेल बुक को बेताबी से पलट रही है। इसकी आंखें जोश और खरूश से चमकती हैं जब उसे फूलों को खिलने का एक सादा सा जादू मालूम होता है। अपनी सांसों के नीचे तराने की मशक करते हुए हेजल बाहर निकलती है। जैसे ही सूरज तुलू होता है, शबनम के घास के मैदान पर सुनहरी रोशनी डालती है। वो घुटने टेकती है और गहरी सांस लेकर अपनी छड़ी को जमीन पर लहराती है। जमीन हल्की हल्की कांपती है और एक छोटी सी सब्ज टहनी मिट्टी में से टूट जाती है। लंबा होता जाता है, यहाँ तक कि ये एक रोशन पीले रंग के फूल में खिल जाता है। बहुत खुश होकर हेजल ने तालियां बजाएं। इसका पहला जादू कामयाब रहा, लेकिन इससे पहले कि वो जश्न मना सके, फूल उस वक्त तक बड़ा और बड़ा होता जाता है जब तक कि ये जंगल के ऊपर ना हो जाए। इसकी पंखुड़ियां बादलों को साफ करती। परिंदे और तितलियां बड़े फूल की तरफ आते हैं और जमीन हड़बड़ाती है। जैसे ही इसकी जोड़ें फैलती हैं, हेजल के गिर्द जमीन को शिगाफ कर देती है। खतरे का एहसास करते हुए वो जल्दी से अपनी किताब में जवाबी हिज्जे तलाश करती है और नए सिरे से तवज्जो के साथ इसे कास्ट करती है। फूल आहिस्ता आहिस्ता सुकड़कर अपने असली साइज में वापस आ जाता है, जिससे हेजल थक जाती है लेकिन फख्रिया रहती है। हेजल फूल को अपनी टोपी में एक यादगार के तौर पर डालती है। वापस अपने कॉटेज में वो फूल को शीशे के बर्तन में अपनी खिड़की पर रखती है, जहां ये आहिस्ता से चमकता है, जो उसके पहले कामयाब जादू की याद दहानी है। अपने अगले चैलेंज के लिए बेताब हेजल को चमकती हुई बारिश का शावर बनाने के लिए एक जादू मिलता है। मशक करने के बाद वो बाहर निकलती है, अपनी छड़ी को हिलाती है और देखती है कि गहरे बादल जमा होते हैं जो बारिश की तरह गिरते हैं। वो हंसती है जब चमक इस पर उतरती है, इसे चमकती हुई चमक में ढांप लेती है। लेकिन बारिश तेज हो जाती है और खड्डे तेजी से बढ़ते हैं, एक बड़े चमकते हुए तालाब में जम हो जाते हैं, जिससे पूरे घास का मैदान सैलाब आने का खतरा होता। घबराहट में हेजल बारिश को रोकने के लिए अपनी स्पेल बुक तलाश करती है और आसमान को साफ करने के लिए एक जादू ढूंढती है। बादल छुट जाते हैं और बारिश रुक जाती है, जिसके पीछे सिर्फ चंद चमकते झुंड रह जाते हैं। हेजल एहतियात से उनके अर्द गिर्द कदम रखती है, अपने कॉटेज में वापस आती है। ये फैसला करती है कि उसे एक और बड़ा जादू करने से पहले मजीद मशक की जरूरत है। अगले चंद दिनों में हेजल छोटे मंतरों की मशक करती है, अशिया को तैरती है, अपने लिबास का रंग बदलती है और यहाँ तक कि खुद से झाड़ू झाड़ती है। हर कामयाबी उसके एतमाद को बढ़ाती है और जल्द ही हेजल एक और चैलेंज के लिए तैयार महसूस करती है। इसे अंदर खुश बनाने का जादू मिलता है और सुबह की ताजा हवा में बाहर निकलती है। इसकी छड़ी के झटके से आसमान में एक खूबसूरत कौस कज़ा बनना शुरू हो जाती है। इसके रंग मुतहर्रिक और चमकदार होते हैं। सूरज की रोशनी में कौस कज़ा के चमकते ही हेजल फखर से चमकती है, घास का मैदान पर जादुई चमक डालती है। लेकिन अचानक रंग एक साथ घूमते हैं, एक रंगीन भंवर बनाते हैं जो बड़ा होता है, बादलों और सूरज की रोशनी को अपने सरपिल में खींचता है। ये महसूस करते हुए कि वो कंट्रोल खो रही है, हेजल ने जल्दी से अपनी किताब में डिस्पेल स्पेल को तलाश किया और इसे फौरी तौर पर मंतर किया। भंवर सुस्त हो जाता है, रंग आहिस्ता आहिस्ता एक पुरसुकून अंदर खुश में अलग हो जाते हैं। आसमान साफ हो गया और हेजल ने सुकून की सांस ली। शुक्रगुजार के वो अंदर खुश को बहाल करने में कामयाब हो गई। थकी हुई लेकिन खुश, हेजल अंदर खुश के नीचे बैठी है। इस बात की अक्कासी करती है कि इसने कितना सीखा है। वो जानती है कि जादू ताकतवर है और इसे समझदारी और एहतियात के साथ इस्तेमाल किया जाना चाहिए। ऊपर अभी भी अंदर खुश चमक रही है। हेजल अपने कॉटेज की तरफ वापस चली गई और समझदार महसूस कर रही है। अंदर वो अपनी स्पेल बुक को वापस इसके शेल्फ पर रखती है और अपने आप को चाय का एक कप उंडेलती है, जो स्पेल कास्टिंग के एक तवील दिन के बाद आराम करने के लिए तैयार है। जब वो अपनी चाय का घूंट भरती है, हेजल खिड़की से बाहर धुंधली कौस कज़ा को देखती है। अपने दिल में एक गर्म चमक महसूस करती है। वो जादू में सब्र और मशक की अहमियत को जाहिर करते हुए अपने जादुई जरीदे में अपने तजुर्बात के बारे में लिखने का फैसला करती है। अपने इंदराज को मुकम्मल करने के बाद हेजल ने जरीदे को अपनी इमला की किताब के साथ रख दिया। ये दोनों उसके बढ़ते हुए इल्म की अलामत है। जैसे ही रात होती है, वो अपनी मोमबत्ती बुझा देती है और नए मंतरों के ख्वाब देखकर बिस्तर पर लेट जाती है।
चांद की चुकना नजरों के नीचे, हैजल, छोटी चुड़ैल, गहरी, पुरसुकून नींद में डूब जाती है। इसका कॉटेज पुरअमन और पुरसुकून है।